उधर देख के हाय बोल दीजिए। का में? अच्छा हाँ, हाँ, उसमें देख के हाय बोल दीजिए। क्यों ऐसे हाय? थोड़ा हंस के फिर चल हाय। 1 2 3 फक इट। My darling, I love you, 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 I love you. Hey, what's up? It's your girl Lacey Chinese. Welcome back to my YouTube channel. My name is Arunima. If you're watching this space for the first time ever, make sure that you subscribe to my channel, press the bell icon so that you'll be notified whenever I am on YouTube. So in today's video, I am going to be sharing with you guys my secret walnut brownie recipe, and I am going to make it in front of you guys with you guys. If you want to bake this very amazing, moist, soft, dark brownie, make sure that you watch this video up till the end, and subscribe to my channel. So I have all the ingredients right in front of me. जो जो चीज़ें मुझे चाहिए वो सारी यहाँ पे मैंने रखी हुई हैं ताकि मैं आपको अच्छे से explain कर पाऊँ what all things I use in my walnut brownie recipe. तो प्रिसाइज मेजरमेंट्स, इंग्रेडिएंट्स, क्वांटिटी, क्वालिटी, अमाउंट मैं सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। मेक श्योर दैट यू चेक द डिस्क्रिप्शन आउट इफ यू आर मेकिंग द ब्राउनी। सो वी आर स्टार्टिंग विद अमूल बटर, विच इज सॉल्टेड बटर 100 ग्राम्स वाला, एंड वी आर यूजिंग ऑल द इन्ग्रीडियंट्स इन द रूम टेम्परेचर। वी आर नॉट गोइंग टू थ्रो दिस बटर पेपर, इससे ही हम अपने केक मोल्ड को थोड़ा ग्रीस कर लेंगे। सो वी विल यूज़ इट लेटर एंड वील जस्ट कीप दैट असाइड। मैंने थोड़ा सा कैमरे का एंगल नीचे कर दिया है ताकि आप लोग मुझे अच्छे से देख पाओ व्हाइल आई एम मेकिंग ऑल दिस ब्राउनी रेसिपी। सो अब वी हैव आर बटर ओवर हियर, दिस इज़ रूम टेम्परेचर बटर। सो वी आर यूजिंग 1 कप पूरा एकदम कास्टर शुगर का, बिकॉज कास्टर शुगर इज़ पिसी हुई चीनी, एंड पिसी हुई चीनी से क्या होता है ना, वो आराम से आपके सारे रेसिपी के साथ मिक्सअप हो जाता है। सो उसके बड़े बड़े चंक्स नहीं रह जाते हैं, विच वी डोंट वॉन्ट। वी विल एड 1 कप ऑफ शुगर, सो हमने इस तरह स्पैचुला के साथ बटर और शुगर को इसलिए मिक्स करा है क्योंकि शुगर एक ड्राई इंग्रेडिएंट है, और जब आप उसको बीट करने लगोगे तो आपका सारा जो ड्राई इंग्रेडिएंट है वो उड़ने लगेगा। यू डोंट वांट दैट। सो हम उसको थोड़ा पहले मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको करेंगे बीट। Now I am using 3 large whole eggs. If you don't want to use eggs, आप दही use कर सकते हो, आप बटर मिल्क भी use कर सकते हो, which is छाछ। So I'm starting with 1 egg. तीनों को एक साथ mix नहीं करना है। Now we are adding a little bit of vanilla essence into it. So now you see all these bubbles आपके wet ingredients में। This is something which we need, this is something which we want. इस time पे हम सबसे ज़्यादा air incorporate करते हैं अपने batter पे, so that is very important and that's why we separate the dry ingredients and the wet ingredients. इसमें we are going to add our melted dark chocolate. Now I generally use Amul ka dark chocolate or Morde dark chocolate, which is easily available on Amazon. So you can check out the link, I'll keep it in the description box. So maine isko melt kar liya hai. You can use microwave, you can use the double boiler technique, you can use anything. Now we are going to add our dark chocolate into it. डार्क चॉकलेट को अपने बैटर में अच्छे से मिक्स कर लिया है, एंड बिफोर मिक्सिंग द डार्क चॉकलेट मैंने थोड़ा सा बैटर सेपरेट करके रखा हुआ है जिसका यूज़ मैं बाद में बताऊंगी। इट स्मेल्स सो अमेजिंग गाइस, अभी से ही खाने का मन कर रहा है बट यू कांट।
Now we will keep this batter aside and we will start our process with dry ingredients now. Now before you start with your dry ingredients, make sure that you are using a chhalni. So basically, agar aap chhalni use nahi karte ho, to kafi zyada difference hota hai aapke final product pe, matlab final food pe. So we are using maida, which is plain flour, 1 cup of maida. And 1/2 cup of cocoa powder. Isme the secret thing which I add is 1 spoonful of coffee and 1 spoonful of cinnamon. And then we will add a pinch of salt. हम थोड़ा ज़्यादा salt तब लेते हैं when we are using plain butter. But हमारा butter already salted है, तो हमें इतना ज़्यादा salty नहीं बनाना है अपने brownie को. So we will make sure that we are using just a hint, a pinch of salt. Salt डालना बहुत ज़्यादा important है, क्योंकि salt के वजह से आपके सारे जो individual ingredients हैं वो थोड़े ज़्यादा उसके taste जो है enhance हो जाते हैं, which we really love, which we really want. So that's what we are gonna do. सो हमारा ड्राई और वेट इन्ग्रीडियंट हमारे सामने हैं. अब हमें इन दोनों को मिक्स करना है. एंड वाइल वी आर मिक्सिंग, वी हैव टू मेक श्योर कि हम सारा एक साथ ड्राई इन्ग्रीडियंट वेट इन्ग्रीडियंट के साथ मिक्स नहीं कर रहे हैं. वी विल जस्ट गो विद अ बैच. तो मैं 3 separate batches में इनको मिक्स करूँगी. अब वी आर मिक्सिंग वेट एंड ड्राई. वी हैव टू मेक श्योर कि हमें उसको ऐसे रगड़ना नहीं है, हमें उसको फोल्डिंग टेक्निक से यूज़ करके उसको मिक्स करना है. And we have to be very slow, we have to be very gentle with the batter, because इस समय काफ़ी ज़्यादा जो batter है हमारा वो काफ़ी sophisticated होता है. तो काफ़ी आराम आराम से एकदम gentle way में इसको mix करना है. तो अभी मुझे लग रहा है कि मेरा जो first batch था वो अच्छे से mix हो चुका है. तो अभी मैं second batch के साथ जाऊँगी. Fold, mix. I forgot to mention, आपको अपना ओवन पहले से ही प्री हीट करना है, ताकि हम जब अपना बैटर डाल दें, हम जब अपना ब्राउनी डाल दें, तो वो इंस्टेंटली कुक होना शुरू हो जाए. सो मेक श्योर दैट यू प्री हीट योर ओवन. नाउ हमारा सेकेंड बैच भी काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो अब हम अपना लास्ट बैच इसमें मिक्स करेंगे. एंड मेक श्योर कि आप एक ही डायरेक्शन में मिक्स कर रहे हो, वर्स नहीं जाना है बीच बीच में, सिर्फ एक ही तरफ आपको घुमाते रहना है बैटर को. मेक श्योर दैट यू स्क्रेप द बैटर फ्रॉम द साइड्स में बिल्कुल भी मत मिस करना. सो आई थिंक माई बैटर इज़ रेडी. दिस इज समथिंग हाउ माई बैटर रियली लुक्स लाइक. नाउ आई एम गोना ऐड माई वॉलनट्स इन माई बैटर. दिस इज़ द राइट टाइम टू ऐड योर वॉलनट्स. नाउ मेक श्योर दैट यू ब्रेक योर वॉलनट्स बिफोर यू आर एडिंग इट. हमें इतने बड़े बड़े पीसेस नहीं चाहिए वॉलनट्स के. So now our batter is ready. I'll keep this aside. Now I am going to grease my pan with the same butter paper जो हम फेंकने वाले थे. तो पूरा pan अच्छे से ग्रीस कर लेना है, ताकि अच्छे से हमारा brownie बाहर निकल आए. So once I'm done greasing my pan, I'm using a parchment paper just for safety. So this is what my pan looks like. Now we are gonna add our batter. हम थोड़ा एक लेयर बैटर डालकर फिर से थोड़े बहुत वॉलनट्स ऐड करेंगे. Now we will put the rest of our batter. So that's our batter complete. Now before we put it into the oven, I hope that you remember हमने थोड़ा सा इसको साइड पे निकाल के रखा हुआ था जो वाइट बैटर था, वो इसलिए बिकॉज नाउ वी आर जस्ट गोइंग टू मेक सम डिज़ाइन टॉप पे. आई एम यूजिंग अ नाइफ फॉर दिस. आई एम टेकिंग द वाइट बैटर एंड बीच बीच में आई जस्ट ड्रॉप इट. ऊपर ऐसे रैंडमली हम अपने वाइट वाले बैटर को डाल देंगे, स्प्रिंकल कर देंगे बेसिकली. एंड देन यू हैव टू वेट फॉर इट. You have to wait for the design and
यू जस्ट सी आपको क्या मिलेगा. नाउ वी आर जस्ट गोइंग टू स्वर्ल इट ऑल अराउंड एंड वी आर जस्ट गोइंग टू मिक्स इट रैंडमली. नाउ वी विल जस्ट टैप इट अ लिटिल बिट ताकि सारा जो एयर नीचे है वो ऊपर आ जाए. एंड दिस इज हाउ माई ब्राउनी बैटर लुक्स लाइक. अभी ये थोड़ा अजीब सा लग रहा है बट वंस इट्स कम्प्लीट इट विल लुक ऑसम. अब ये बैटर जाएगा मेरे ओवन में फॉर एटलीस्ट 20 to 25 minutes एंड देन वी विल मीट अगेन. बढ़िया लग रहा है बहुत ना, खा के देखिएगा. टेस्टी ना. यम्मी, वेरी सॉफ्ट, वेरी चॉकलेटी, वेरी मॉइस्ट एंड वेरी फजी प्रेजेंटिंग चॉकलेट ब्राउनी. So that's it for the video guys. I hope that you love this video and now I'm going to enjoy these very cute little yummy brownies with my family and I hope that you follow this recipe. If you really do, make sure that you tag me and let me know. So thank you so much for watching this video if you're watching it up till now. Until we meet next guys, take care, lots and lots of love, bye.